बंद कर देते हैं। बहुत दिन से बंद रखा था। इसमें गेयर भी डाल देते हैं, हाई का पहला, दूसरा डाला। अब इसकी बैटरी निकाल लेते हैं, बैटरी से बाहर निकाल लेते हैं क्योंकि ये खड़ा रहेगा भाई बारिश में। ये कर दिया बोनट ऊंचा। ये लकड़ी आ गई थी इसके बीच में, इसका अंदर का नज़ारा। और जैसे हम बैटरी को बाहर निकालते हैं, ये निकाल दिया, अर्थिंग का बाहर निकाल दिया, रेड का भी निकाल दिया। अब इसको बंद कर देते हैं, इनकी लकड़ी आ रही है। ये बंद कर दी, अब ये खड़ा रहेगा। ठीक है दोस्तों, आज का ब्लॉग जी बंद करते हैं।